Okay, so good morning, friends. Last class we had done few practical problems, and we have seen cases where we can get credit of input, input service, and capital goods. And if there are common inputs, then how to allocate input related to exempted supply or non-business related, and accordingly the balance credit which is related to taxable goods or zero rated, that one we are going to get. So we have done quite a few number of practical problems, right? Now today we are going to start credit in case of some special circumstances. Now what are these circumstances? Say for example, earlier my output was exempted, so in that case I will not get credit of my input. Now suddenly it becomes a taxable supply. Or previously I was under composite levy and now I am coming into a regular scheme. These are some special circumstances. Now how I am going to get credit under these special circumstances? So this section 18 completely deals with those special circumstances, right? Recently I had one client, and the problem was from 1st of April, means from tomorrow, today is 31st March 2021, from 1st of April that particular party is under GST, their party has taken GST registration because the turnover will be more than 20 lakhs, whatever may be the case. He wants to come under regular registration under the GST Act. So he was asking me, what about my stock in hand, which I already have as on 1st April? What about those inputs? Will I get credit of those inputs? The question was that, right? So through this particular section, there are a lot of queries which will be answered, right? So please kindly give the heading section 18, credit in special circumstances. Now again, this is a long section. We are going to study from the analysis part. That will be easy for us to understand. Now if there is an amalgamation or merger or demerger, then in that case how some credit will be utilized by the transferee company, that is the new company, right? So a lot of special cases has been discussed out here. We will be discussing one by one. So first of all, there's a long list, right? Analysis, basically the first part of the analysis completely focus on which special cases we are going to deal here, right? These are some special cases. So we'll be talking about what are those cases first, and then how to get credit in these special cases, right? Now section 18 provides for entitlement of ITC on input in stock. Either it may be raw material or finished goods, or it may be contained in WIP, whatever may be the form. Entitlement of ITC of on input in stock, finished goods, work in progress, and capital goods. Right? Now what are these cases? At the time of registration / voluntary registration, right? If I've already, when I'm taking registration, right, I have some inputs in my stock. What about the credit of those items, right? Those inputs which I have already in stock. Entitlement of ITC on input in stock at the time of registration or voluntary registration. Earlier I was in composite levy, now I am coming into a regular tax paying model. Regular tax paying model means take GST from customers, subtract input tax credit which you already paid at the time of purchase. Balance you pay to the government, means on tax will be paid to the government on the value addition part. On coming into tax paying status on account of exempted supply becoming a taxable supply, earlier it was exempted, now it has become a taxable supply, right? So we will be talking, section 18 will be completely dealing with these, right? Entitlement of ITC on input in stock, finished goods, WIP, whatever, at the time of taking registration, because when I'm taking registration, I might have some inputs, finished goods, WIP, capital goods. What about the credit of those items? Earlier I was in composite levy. Under composite levy, you know, the SSC pays tax as a percentage of turnover, right? And he's not entitled to take credit. But under, by exiting composite, I'm coming into regular. So now I'm eligible for credits. Being exempted supply, again, I'm not going to get credit. But once it becomes, that particular supply becomes taxable, then again I'll get credit. So those special cases have been discussed out here. Then
It can be, suppose I've already taken the input tax credit of some certain items. Now I'm exiting regular scheme and going into composite. So now I have to need to do reversal of those ITC. So just the vice versa, if it happens at the time of exit from regular tax paying and moving into composite levy, or tax paying supply becoming exempted supply. Right? Amount payable on supply of capital goods or plant and machinery on which ITC has been taken. Right? Transfer of ITC on account of change in constitution of the registered person. Right? So these are the special cases which will be discussed. Right? Okay. So let us discuss one after the another. So first I'll be discussing this point number one. What about input tax credit of inputs which are in stock at the time I'm taking registration or coming into regular scheme or coming into taxable regime? Earlier it was exempted, right? So at the time of registration or switching into regular tax paying status or coming into tax paying status, right? Earlier it was exempted supply, now it is taxable. So point number one, two, three, right? So it is available in the following manner. Right? So there are 4 points. First, okay. Person who is eligible to take credit. Person who has applied for registration within 30 days from the date on which he becomes liable to registration. The moment the turnover exceeds a threshold limit. So within that 30 days you should obtain your registration and has been granted such registration. Right? So inputs held in stock, inputs contained in semi-finished or finished goods held in stock. The day immediately preceding the date from which he becomes liable to pay tax. So whatever input I have as on that date, right? I can get credit of those items. Right? Say from today I become liable to GST. So immediately preceding till that date, whatever input I had, I will get credit of that. Okay. Now there is one condition, that ITC to be availed within 1 year from the date of issue of tax invoice by the supplier. If that input is in my stock for past 2 years, so I cannot get credit. Right?
Now, even if I take voluntary, who is not required to register but obtains voluntary registration, then also I will get credit. Inputs held in stock, inputs contained in WIP or finished goods. Right, only for inputs, no capital goods. They haven't mentioned anything about capital goods out here. Now, with respect to person coming into regular scheme, now the person who is coming into regular scheme, earlier he was under composite scheme, right? For those persons, with respect to input also I will get, and with respect to capital goods also I will get. Right? Now, registered supplier whose exempted supply becoming taxable supply. Right? So now here inputs held in stock related to exempted supply. Right? And capital goods exclusively used for exempted supply. Iska bhi credit milega. Now, isme hai ki capital goods ka jo input tax credit milega hum logo ko, wo 5% per quarter se reduce ho jayega. ITC on capital goods will be reduced by 5% per quarter of a year from the date of invoice. Matlab 2 saal pehle agar maine kharida hai, 2 saal tak ye exempted tha, nab ye taxable hua hai, to 8 quarter hota hai. 8 into 5, to 40% reduce ho jayega, baki 60% ka apne ko credit mil jayega. ठीक है और वही है आईटीसी टू बी अवेल्ड विद इन वन ईयर फ्रॉम द डेट ऑफ इश्यू ऑफ टैक्स इनवॉइस बाय द सप्लायर इनपुट्स के केस में. ठीक है, कोई भी केस हो आपको इनपुट जो भी कंटेंट है WIP फिनिश का डिक्लेरेशन देना पड़ेगा. राइट और अगर सब सारा ITC मिला के 2 लाख से ज़्यादा है तो आपको CA से भी सर्टिफाई करवाना पड़ेगा. ठीक है, तो ये सब बहुत इजी है. राइट इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं समझने का. Z becomes liable to pay tax on 1st August and has obtained registration on 15th. So within 30 days ho gaya. Z is eligible for ITC on inputs held in stock or jo bhi inputs contained hoga WIP mein, finished goods mein. 1st August ko he is liable. So up to 31st July uske paas jo bhi inputs hai uska ITC usko mil jayega. एक चीज याद रखिएगा, कैपिटल गुड्स का नहीं मिलेगा क्योंकि 1 और 2 में कैपिटल गुड्स नहीं है. खाली कॉम्पोजिट से रेगुलर में आएंगे या एग्जेम्प्टेड टैक्सेबल बनेगा तभी कैपिटल गुड्स का मिलेगा. ठीक है, आई गेस इट्स ओके. ओके नेक्स्ट, एक्स अप्लाइज फॉर वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन ऑन 5th June. ठीक है, और 22 जून अगेन वही चीज है. राइट तो यहां पे जो है यहां पे डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है. यहां पे फ्रॉम द डेट ही बिकम्स लायबल और यहाँ पे जिस दिन उसको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा वहां तक का
तो यहाँ पे है बेसिकली आई एम लाइबल फ्रॉम 1 अगस्त बट आउट हियर मेरे को रजिस्ट्रेशन यहाँ, तो 21 जून तक का जो भी मेरा इनपुट्स रहेगा वहाँ तक का हमको मिल जाएगा। ठीक है, अब ये क्या है, कॉम्पोजिट में था, 31 से ये रेगुलर में आया, तो इसको इनपुट्स का भी मिलेगा, कैपिटल गुड्स का भी मिलेगा अप टू 30 जुलाई, और कैपिटल गुड्स का 5% पर क्वार्टर से रिड्यूस हो जाएगा। अभी रिवर्सल जो आपने ले लिया ऑलरेडी, लेकिन आप रेगुलर से कॉम्पोजिट में आ रहे हैं या टैक्सेबल सप्लाई एग्जेम्प्टेड सप्लाई बन रहा है, राइट? मेरे टैक्स पेइंग स्टेटस से मैं एग्जिट ले रहा हूँ, सो इन दैट केस क्या होगा? सेकंड स्पेशल केस, ये पहला स्पेशल केस हमने डिस्कस कर लिया है, अभी वील बी डिस्कसिंग द सेकेंड स्पेशल केस। तो आईटीसी ऑन इनपुट्स शुड बी रिवर्स्ड प्रोपोर्शनेटली, अगर आपके पास इनवॉइस नहीं है तो जो भी प्रीवेलिंग मार्केट प्राइस में है, तो सीए से आपको सर्टिफाई करवाना पड़ेगा। और कैपिटल गुड्स का आईटीसी इन्वॉल्व इन द रिमेनिंग यूजफुल लाइफ, ऑन अ प्रो राटा बेसिस टेकिंग द लाइफ एज 5 इयर्स। जितना आपने ले लिया उसको रिमेनिंग लाइफ में इसको रिवर्स करना है, तो 4 साल 6 महीना 15 दिन, तो ऑलमोस्ट 7 मंथ्स ले लो, तो 5 महीना में आपको जितना भी आईटीसी है उसका रिवर्स करना है। राइट, बाकी का जो आईटीसी है वो लैप्स हो जाएगा, वो मिलेगा नहीं, अगर नहीं लिया है तो मिलेगा नहीं। अगर आप रजिस्ट्रेशन कैंसिल भी कराते हैं तो भी आपको आईटीसी रिवर्स करना होगा। अगर कोई भी कैपिटल गुड्स का, हम लोग अब तीसरा केस डिस्कस कर रहे हैं, थर्ड पॉइंट, कैपिटल गुड्स का हमने क्रेडिट लेके उसको बेच दिया है तो हमको पे करना पड़ेगा, रिवर्स तो छोड़ दो, पे करना पड़ेगा
if capital goods or plant and machinery on which ITC has been taken are supplied outward, he must pay an amount that is higher of the following. जितना आईटीसी ले चुका है माइनस 5% पर ईयर जितना हो चुका है अभी तक टाइम, और जितना मैं सप्लाई किया उसका टैक्स. ठीक है, अगर स्क्रैप के बेसिस पे बेचा है तब ट्रांजैक्शन वैल्यू पे आप जीएसटी दे दीजिए. चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन मतलब एमलगमेशन, डीमर्जर, ये सब होगा. मर्जर होगा तो क्या होगा, जितना अनयूटिलाइज्ड होगा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में उसका उतना को नया एंटिटी में ट्रांसफर कर दिया जाएगा. ये सब चीज चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन में ये सब चीज आएगा. Okay, there is one small question. A company XYZ is registered in two states of MP and UP. Right? दो जगह इसका registration है. Total value of asset is worth 100 crores while its asset in state of MP and UP is 60 and 40 crore. It demerges a part of its business to company ABC. So 30 crore asset MP se aur 10 crore asset UP se. अगर पैन इंडिया देखेंगे तो 40 करोड़ का एसेट ट्रांसफर हुआ है. राइट, तो अभी क्या करना है अपने को, स्टेट लेवल पे चेक करना है. ये लोग बोला है चेक ऑन स्टेट लेवल. तो 60 में से 30 ठीक है, तो इसका अनयूटिलाइज्ड का 50% और इसका अनयूटिलाइज्ड का 25%. ऐसे ओवरऑल देखते हैं तो 40% आएगा. सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है सब, उतना दिमाग इतना क्वेश्चन से सब डीपली पूछेगा भी नहीं.
अच्छा यहाँ पे सेपरेटली नहीं देते, 20 लाख है ना, तो 12 लाख ITC ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक है, ये सब इतना डीपली करने का दरकार नहीं है, नॉट रिक्वायर्ड। इज अ प्रॉपर सर्कुलर, लास्ट ईयर इट हैज़ बीन इश्यूड कि कितना ITC नया एंटिटी को ट्रांसफर हुआ है। और एक चीज़ याद रखिएगा, ओनली अनयूटिलाइज्ड ITC, जो ITC आप यूटिलाइज कर चुके हैं उसका कोई महत्व नहीं है। सत्तर% ऐसे ट्रांसफर किया है, तो 50 लाख का टोटल है, उसमें 35 लाख ट्रांसफर करना। अब इंडिविजुअल हेड वो डिटरमाइन करेगा किसका कितना देना है, CGST का कितना देना है, SGST का कितना देना है, IGST का कितना देना है, वो अपना डिस्क्रिशन पे डिसाइड कर सकता है। अभी अगर मैं सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेता हूँ, जैसे मेरा पार्कस्ट्रीट में भी ऑफिस है, डलहौजी में भी है, दोनों का मैं सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेता हूँ, तो कैसे होगा ट्रांसफ़र ऑफ ITC एंड ऑब्टेनिंग सेपरेट रजिस्ट्रेशन फॉर मल्टीपल प्लेसेस ऑफ बिजनेस विद इन अ स्टेट ऑब्लिक यूनियन टेरिटरी। ठीक है, तो आप सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं जो भी अनयूटिलाइज्ड ITC है टू एनी और ऑल ऑफ द न्यूली रजिस्टर्ड प्लेसेस इन द रेशियो ऑफ वैल्यू ऑफ एसेट्स हेल्ड बाय देम एट द टाइम ऑफ रजिस्ट्रेशन। वही अगेन वो पोर्टल में बताना पड़ेगा। तो ये मेरा सेक्शन 18 कंप्लीट हो गया। स्पेशल केसेस में मेरे को ITC कैसे मिलेगा, ये मेरा सेक्शन 18 आई हैव कंप्लीटेड। नाउ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट विच मस्ट बी स्टडीड इज इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। इसका अपना कोई, जैसे मैंने एक ऑफिस बनाया है हाजरा में, हमारे क्लासेस चलते हैं गिरिश पार्क में और एल्गिन रोड में, हमने एक ऑफिस बनाया हाजरा में,
उसको मैंने इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर के नाम से रजिस्टर कराया है, तो वहाँ से कोई स्टूडेंट पढ़ाता नहीं हूँ मैं, वहाँ से जस्ट मैंने एक बैक ऑफिस बनाया है। तो बैक ऑफिस में मेरा कोई सर्विस हम अवेल किए होंगे से फॉर एनी कंसल्टेंसी रिलेटेड टू अकाउंटिंग और एनी एचआर सर्विसेज फॉर इंटरव्यू एंड ऑल ऑफ फैकल्टीज, तो वहाँ का इनपुट का क्या होगा उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो उस केस में क्या होता है, आइए सेक्शन 20 एंड 21, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्रेडिट बाय इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। ये मेरा ही यूनिट है, राइट, दिस इज माय ओन यूनिट, बट इसका कोई आउटपुट नहीं है। अगर आउटपुट होता तो रेस्पेक्टिव उसी पर्टिकुलर से हम अवेल कर लेते हैं, ठीक है। तो ये मेरा पूरा प्रोविजंस है, इससे आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आ सकता है। अगेन वी आर गोइंग टू डू फ्रॉम द एनालिसिस। तो देखिए मैं बता रहा हूँ इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर होता क्या है, मेरा ही एक ऑफिस है, पहला ही बात क्लियर हो गया, जो खाली इनपुट सर्विस रिसीव कर रहा है एंड डिस्ट्रीब्यूट्स टू अदर ब्रांच ऑफिस ऑफ द सेम बिजनेस। क्योंकि मेरा अपना तो कोई आउटपुट पेबल है ही नहीं। अगर मेरा जैसे मेरा 10 ब्रांच है, हर ब्रांच में मैं इनपुट खरीदता हूं, वहां से बेच देता हूं, तो इनपुट आउटपुट यहाँ पे इनपुट सर्विस का बात रहा है। से फॉर एग्जांपल इन अकाउंटिंग रिलेटेड सर्विसेज आई हैव रिसीव्ड और एनी एचआर रिलेटेड सर्विस जिसमें मेरे को जीएसटी मैंने पे किया है, तो क्या मेरे को उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा? मिलेगा। ठीक है, आप लोग ब्रांच अकाउंटिंग किया है, ब्रांच अकाउंटिंग में क्या होता है, हेड ऑफिस मान लो एडवर्टीजमेंट करवाया, अब वो एडवर्टीजमेंट तो पैन इंडिया लेवल पे हो रहा है लेकिन बिलिंग तो हेड ऑफिस को हुआ, बट उसके फायदा तो सारे ब्रांचेस को मिला। तो हेड ऑफिस क्या करता है, खर्चा को एलोकेट करता है ब्रांच ऑफिस में। तो व्हाट अबाउट इनपुट टैक्स आईटीसी ऑफ दैट एडवर्टीजमेंट सर्विसेज? तो हेड ऑफिस वुड बी प्रोक्योरिंग सर्टेन सर्विसेज विच वुड बी फॉर कॉमन यूटिलाइजेशन ऑफ ऑल यूनिट्स अक्रॉस द कंट्री। हेड ऑफिस का अपना कोई सर्विस नहीं है, वो खाली एक ब्रांच एक अकाउंटिंग ऑफिस बना के रखा है। द बिल्स फॉर सच एक्सपेंसेस वुड बी रेस्ड ऑन द हेड ऑफिस, बट द हेड ऑफिस इटसेल्फ वुड नॉट बी प्रोवाइडिंग एनी आउटपुट सप्लाई सो एज टू यूटिलाइज द क्रेडिट विच गेट्स एक्यूमुलेट ऑन अकाउंट ऑफ सच इनपुट सर्विसेस। तो इसका क्या होगा, सारे यूनिट्स में हम लोगों को उसको अपोर्शन कर देना चाहिए। ये पहले सर्विस टैक्स स्कीम में भी था, सर्विस टैक्स था ना पहले, उसमें भी ये चीज था, ये कॉन्सेप्ट वहीं से इसको उठाया गया है। गुड्स पे नहीं है, मैंने पहले ही बोल दिया था। सबसे पहला बात, आईएसडी को एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। उसको एज एन आईएसडी बोल के रजिस्टर करना पड़ेगा आपको,
कि ये इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर है। कोई थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं है कि इतना एक्सीड होगा तभी आपको कराना है। आई गेस थिंग्स आर वेरी क्लियर। उन्हीं यूनिट्स में इसका इसका आईटीसी ट्रांसफर होगा जो उस सर्विस को यूज किया है। सेम पैन होना चाहिए। सीधा टर्नओवर के बेसिस पे इनपुट को डिवाइड कर देंगे। राइट क्रेडिट तुमका एलोकेट हो जाएगा भले तुम अनरजिस्टर्ड हो चाहे तुम एग्जेम्प्टेड सप्लाई कर रहे हो। आइए ठीक है। सो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्रेडिट आप लोग देख सकते हैं।
process. पुणे बैंगलोर दो जगह इसका केक मैन्युफैक्चर होता है. एडवर्टाइजिंग का बिल है 24 लाख का. कंपनी का टोटल टर्नओवर है 112 करोड़. जो एडवर्टाइजमेंट कैंपेन था वो टू वैरायटीज ऑफ केक्स का है जो अलग अलग लोकेशन में मैन्युफैक्चर. कंपनी का टर्नओवर 112 करोड़ है. द टर्न ओवर ऑफ द पूना यूनिट वॉज 5 करोड़ एंड द बैंगलोर यूनिट वॉज 10 करोड़. ठीक है, तो यहाँ पे जो एग्रीगेट लेना है ये कंपनी का एज अ होल, मतलब क्या लेना है, जो भी रेसिपियंट है उस पर्टिकुलर कैटेगरी का उसी का लेना है. द एग्रीगेट टर्न ओवर हियर इज टेकन एज 15 करोड़ एज एडवर्टाइजिंग वॉज फॉर केक्स. मतलब सारे वैरायटीज का नहीं लेना है, जिसका अगर वो सब में कॉमन है तब सारे वैरायटीज का लेंगे. अगर वो सेम स्टेट में है तो उसको जो CGST SGST उसी नाम से जाएगा, नहीं तो IGST के नाम से जाएगा. IGST लगा बिल में तो IGST के नाम से जाएगा. सेम स्टेट में है तो उसी नाम से जाएगा, डिफरेंट स्टेट में है तो IGST के नाम से जाएगा. खत्म बात. बहुत इंपॉर्टेंट है ये. ये हमने क्या पे किया, क्या पे किया और कैसे मिलेगा, क्या बोलकर मिलेगा, ऐसे लिख दो, क्या बोल के मिलेगा. कॉर्पोरेट ऑफिस ऑफ ABC लिमिटेड इज एट बैंगलोर विद इट्स बिजनेस लोकेशन ऑफ सेलिंग एंड सर्विसिंग ऑफ गुड्स एट बैंगलोर चेन्नई मुंबई कोलकाता. ठीक है, सॉफ्टवेयर लाइसेंस एंड मेंटेनेंस इज इशूड एट ऑल द लोकेशन बट इनवॉइसेस फॉर दीज सर्विसेज. अच्छा, मतलब बैंगलोर में जो हेड ऑफिस है वो सर्विस बैंगलोर से ही रिसीव किया है, इसीलिए CGST SGST लग रहा है. Since the software is used at all four location, the ITC of the entire services cannot be claimed at Bangalore. तो बैंगलोर वाला जो ये यूनिट है कॉरपोरेट ऑफिस, ये इन चारों में डिवाइड करेगा, तो ये विद इन स्टेट हो गया, तो ये CGST SGST बोल के जाएगा, बाकी सब IGST बोल के जाएगा. तो बैंगलोर का जो ऑफिस है उसको IGST की तरह
ठीक है। चलो, एक्स वाई जेड लिमिटेड हैज़ हैविंग इट्स हेड ऑफिस एट मुंबई, ठीक है। उसको हम लोग ISD के बोल के रजिस्टर कर चुके हैं। उसका मुंबई में है, जबलपुर में, दिल्ली में है, ठीक है। जुलाई का वो लोग इन्फॉर्मेशन भेजा है। CGST पेड ऑन सर्विसेज यूज्ड ओनली फॉर मुंबई यूनिट, ये स्पेसिफिक है, इसी पर्टिकुलर रेसिपिएंट का है, तो इसी में पूरा चला जाएगा। IGST, CGST इन एंड SGST पेड ऑन सर्विसेज यूज फॉर ऑल यूनिट्स इज 12 लाख, तो इसको अपने को अपोर्शन करना है। ठीक है, पिछले फाइनेंशियल ईयर का टोटल टर्नओवर ऑफ 3 यूनिट्स है, जो भी है, आई गेस इट्स 10 करोड़, 5 करोड़ मुंबई का है, जबलपुर का 3 करोड़, तो हमारा दिल्ली का हो गया 2 करोड़, ठीक है, दिल्ली। तो मुंबई पे जो दिया हमने CGST, तो मुंबई यूनिट को स्पेसिफिकली जाएगा, बाकी टर्नओवर के रेशियो में जाएगा। हो गया, इसको एक इनवॉइस इश्यू करना पड़ेगा, ISD इनवॉइस, जब वो क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। उसमें इनवॉइस में लिख देगा कि फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ITC, क्लियरली इट हैज टू मेंशन इट इज फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनपुट टैक्स। क्रेडिट नोट इशू करना पड़ेगा अगर कोई भी कारण से वो रिड्यूस हो जाता है। ये सब डिटेल बोला है, पढ़ लीजिएगा। मस्ट कंटेन, फॉलोइंग डिटेल्स, बैंकिंग कंपनीज के लिए सीरियली नंबर्ड करना जरूरी नहीं है, उसी महीने आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। GSTR 6 फाइल करना पड़ेगा आपको, उनका 2A में फिर दिख जाएगा। ISD वाले को एनुअल रिटर्न लगाने का दरकार नहीं है। रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म वाला कोई भी सर्विस वो अवेल नहीं कर सकता। कैन नॉट एक्सेप्ट एनी इनवॉइस ऑन विच टैक्स इज टू बी डिस्चार्ज अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म। GTA वाला सर्विस नहीं ले सकता। ISD, क्योंकि रिवर्स चार्ज में पहले पे करो फिर क्रेडिट ले सकते हैं, तो ISD कैन नॉट डिस्चार्ज एनी टैक्स लाइबिलिटी।
अगर आपको लेना है तो आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। Is that fine? कोई भी अगर एक्सेस क्रेडिट हो गया है तो आईएसडी से नहीं ले सकते, आपको रेसिपिएंट से लेना होगा। राइट, ओके। सो नाउ व्हाट वी विल बी डूइंग, ये वाला केस हम लोग पढ़ेंगे, हाउ आईटीसी इज यूटिलाइज्ड। ठीक है, सेक्शन 49. Let us complete this and then we will move for few more practical problems, okay? इनपुट टैक्स क्रेडिट को यूटिलाइज कैसे करना है, राइट? हम लोग कर चुका है, वी हैव ऑलरेडी सीन हाउ वी नीड टू यूटिलाइज दैट। जस्ट एक पॉइंट आया है तो हम लोग इसको जस्ट वी विल डू द ब्रशिंग एंड ऑल। ठीक है, मेरा ECRL में क्रेडिट हो जाता है। इंटरस्टेट परचेस किया है तो मैंने CGST SGST पे किया है तो मेरे को ITC CGST SGST का मिलेगा। इंटर है तो IGST पे किया है तो IGST बोल के मिलेगा। इंपोर्ट किया है तो बेसिक कस्टम ड्यूटी और IGST दिया हूँ, मेरे को क्रेडिट IGST का मिलेगा, बेसिक कस्टम ड्यूटी का नहीं मिलता है। दिस इज वेरी सिंपल, इसमें समझाने का कुछ है नहीं। आप ITC यूज कर सकते, अगर आपका कोई भी आउटपुट है उससे आप इनपुट टैक्स क्रेडिट माइनस कर दीजिए। क्रॉस यूटिलाइजेशन परमिसिबल नहीं है, मालूम है। CGST का क्रेडिट CGST से मिलेगा, SGST का क्रेडिट SGST का मिलेगा। हाँ,
आईजीएसटी का आप सीजीएसटी से ले सकते हैं, और आईजीएसटी को भी आप सीजीएसटी एसजीएसटी से सेट ऑफ कर सकते हैं। कोई भी अगर आईजीएसटी का क्रेडिट आप एसजीएसटी से लेते हैं तो वो जो क्लेम किया है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को देगा, और फिर उसका कम हो जाएगा तो उसको पास ऑन करेगा। मालूम है हम लोगों को। आईजीएसटी का इनपुट आईजीएसटी का पेमेंट से होगा, उसके बाद सीजीएसटी एसजीएसटी एनी ऑर्डर, कोई लिमिट नहीं है इसमें। आईजीएसटी का इनपुट है तो आईजीएसटी का आउटपुट से लेंगे, फिर सीजीएसटी का आउटपुट और एसजीएसटी का आउटपुट। आईजीएसटी का इनपुट को कंप्लीटली एग्जॉस्ट करना है। सीजीएसटी का इनपुट को आप आईजीएसटी से ले सकते हैं और सीजीएसटी से भी ले सकते हैं, लेकिन इससे आप क्रॉस यूटिलाइजेशन यहाँ नहीं होता है। एस जी एस टी का इनपुट आप आई जी एस टी से ले सकते हैं, लेकिन तभी ले पाएंगे अगर आप सी जी एस टी पूरा यूटिलाइज हो गया है, और क्रॉस यूटिलाइजेशन पॉसिबल नहीं है, यहाँ से ले सकते हैं। तो इसमें क्या है, आईजीएसटी का पहले आईजीएसटी से ले लिया, फिर किसी से भी ले सकते हैं, बाकी 300 इससे भी ले सकते हैं, इससे भी ले सकते हैं। तो मेरा मन करेगा हम 200 इससे 100 इससे लेंगे, इस तरीके से करेंगे, आप सजा सकते हैं, अलग अलग ऑप्शन है। देखिए आई जी एस टी का आप 1000 इससे ले लिए, राइट, फिर 200 यहाँ से ले लिए, 100 यहाँ से ले लिए, तो इसमें 100 ही बचा इसका आउटपुट में, और इसमें 200 बचा। तो आई जी एस टी एग्जॉस्ट हो गया, अब सी जी एस टी का सी जी एस टी से, एस जी एस टी का एस जी एस टी से, तो सी जी एस टी का सी जी एस टी से तो 100 कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, और बाकी ये पूरा एग्जॉस्ट हो गया। इसमें याद रखिएगा इन आईटीसी ऑफ 100 कैरी फॉरवर्ड। दूसरा ऑप्शन क्या था आप इससे, तो उसमें आईटीसी ऑफ स्टेट वाला कैरी फॉरवर्ड होगा, स्टेट वाला कैरी फॉरवर्ड हो गया।
अगर फ्रॉडुलेंट नेचर का हो तो वो रेस्ट्रिक्शन डाल सकता है। केसेस वेयर रेस्ट्रिक्शंस, केसेस वेयर रेस्ट्रिक्शंस कैन बी इम्पोज्ड। ठीक है, तो ये क्वेश्चन तो हमने कर लिया है और ये वाला भी आप लोगों को करवा दिया है। ठीक है, सो दैट्स कंप्लीट्स द एंटायर आईटीसी, राइट। वी विल बी डूइंग फ्यू मोर प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स टुडे, राइट। सो जस्ट गिव मी सम टाइम, आई विल सर्च द क्वेश्चंस फॉर यू। This is do number 5. Karamiti Limited has following units. Factory in Tumkur, right? Tumkur mein in log ka factory hai. Karnataka. Turnover of 27 crores. ठीक है. Service center in Hyderabad, Telangana, 1 crore. Service center in Chennai, Tamil Nadu, turnover of 2 crores.
Karamity Limited Corporate's office functions as ISD. It has to distribute ITC of 9 lakh for May 2020. Okay. Of this invoice involving tax of 3 lakh. तो ये स्पेसिफिकली टुमकर का ही है राइट. दिस स्पेसिफिकली रिलेट्स टू तुम आउट ऑफ 9 लाख आईटीसी आईएसडीसी का आईएसडी का आईटीसी आईटीसी ऑफ आईएसडी इज 9. स्पेसिफिक यूनिट को रिलेट करता है 3 लाख. तो इट विल गो टू दैट पर्टिकुलर टुमकर यूनिट. बाकी जो बचा कॉमन आईटीसी मतलब जो ऑल रेसिपिएंट का है वो 6 लाख का है. राइट. तो टोटल टर्नओवर ऑफ लास्ट ईयर इज 30 करोड़. So 27 by 30 into 6, 5.4. 1 by 30 into 6, 0.2, 0.4. हो गया 6 लाख. बहुत सिंपल है. सो कैरामिटी को आईएसडी कैरामिटी जो कॉर्पोरेट ऑफिस है विच इज रजिस्टर्ड एज आईएसडी मस्ट इश्यू इनवॉइस राइट फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ आई टी सी. और उसमें मेंशन कर देगा दिस इनवॉइस इज ओनली फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ आई टी सी. क्लियर. बहुत इंपॉर्टेंट है. छोटा क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में. सारा कंडीशंस आपको लिख देना है. थ्योरी क्वेश्चंस पूछ सकता है दैट इसको सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा राइट. इनवॉइस इश्यू करना पड़ेगा. जिसको सर्विस एट्रिब्यूटेबल है उसी को करेंगे. अगर मोर देन वन रेसिपिएंट हुआ तो उसको प्रोराटा के बेसिस पे डिवाइड करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ टर्नओवर ऑफ द प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर. ठीक है. अभी जो किया स्पेशल केसेस अमाउंट पेबल ऑन कैपिटल गुड्स on supply of capital goods amount payable on supply of capital goods padhiye.
25 अगस्त को अगरवाल एंड अगरवाल रजिस्टर्ड सप्लायर ऑफ टैक्सेबल गुड्स लोकेटेड इन बेंगलुरु कर्नाटका परचेज वन मशीन फॉर 12,39,000 इंक्लूडिंग IGST फ्रॉम वन सप्लायर ऑफ महाराष्ट्र. तो कर्नाटका में हूँ मैं, खरीदा हूँ महाराष्ट्र से, तो IGST पे किया हूँ. हू इशूड द इनवॉइस ऑन द सेम डेट, सो दिस इज द डेट ऑफ इनवॉइस. मैंने उसी दिन मशीनरी को यूज़ किया और वहीं पे ITC ले लिया है. ओके फिर मैंने 20 अगस्त नेक्स्ट ईयर को 7.5 लाख में मैंने बेच दिया आंध्र प्रदेश. तो अगेन IGST लगना चाहिए था. तो इसमें हायर ऑफ द फॉलोइंग होता है, आप लोगों को भी मालूम है. तो इस फाइनेंशियल ईयर में कितना क्वार्टर है? 3 क्वार्टर. इस फाइनेंशियल ईयर का अगर आप करेंगे, पहले आप IGST निकालो. 12,39,000 का 18/118, हाँ 18/118 इज 1,89,000. सो IGST पेड ऑन परचेज ऑफ कैपिटल गुड्स 12,39,000 इंटू 18/118. हाउ मच इट इज कमिंग? 1,89,000. ठीक है, ये मैंने पे करके अवेल कर लिया. अभी मैंने कैपिटल गुड्स को यूज़ नहीं किया, उसको बेच दिया है. ठीक है, सो हायर क्या करना है? ए होगा 189, राइट, माइनस रिड्यूस करो 5% इंटू 5. इस साल का 3 क्वार्टर, जून में 1 क्वार्टर खत्म हुआ, जुलाई टू सितंबर, अक्टूबर टू दिसंबर, जनवरी टू मार्च, अगेन नेक्स्ट ईयर अप्रैल टू जून, देन वो अलग क्वार्टर, पार्ट ऑफ द क्वार्टर भी, तो टोटल में 5 क्वार्टर होगा. वन लैख 89 का कैलकुलेट करो, सो ये आ गया 47,250. सो 189 माइनस So, amount payable on supply of capital goods. तो पहले आपने इतना क्रेडिट ले लिया, इतना ITC availed. This is ITC availed. But now you haven't used it. So 5% per quarter का reduce करके इतना आपको pay करना है, या जो जितना में आपने बेचा उसका जो टैक्स बनता है, दोनों में जो हायर है.
देख लीजिए। ये प्रोविजंस मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ यार, ठीक है, और देखते हैं क्या क्या क्वेश्चंस कर सकते हैं हम लोग। नंबर 13, इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर का प्रॉब्लम है, पढ़ो। ओके,
Sarani Weavers at Pune, Maharashtra is a registered input service distributor. Okay, for the month of March. Okay. The following details are available for such distribution. Ganga Nagar branch turnover for the last quarter. Either it can take previous financial year or where previous financial year turnover is not available. Or ऐसा हो सकता है कि कुछ कुछ recipient of input service है but उसका उस period में turnover नहीं है तो last quarter लेंगे आप. ठीक है. ITC specifically applicable to the branch. तो गंगानगर ब्रांच का लास्ट ईयर का टर्नओवर 10 लाख है और ITC स्पेसिफिकली उसी ब्रांच का है. IGST है 12, CGST है 3, SGST है 3. मधुगिरी ब्रांच का टर्नओवर है 5, उसका स्पेसिफिकली कुछ नहीं है. खोसला यूपी में, उसका भी अलग से कुछ नहीं है. मुंबई वाला ब्रांच का स्पेसिफिक वाला दे दिया. ये इनका स्पेसिफिक रिलेट करता है उसी ब्रांच को. आईटीसी अवेलेबल ऑन इनपुट सर्विस यूज्ड कॉमनली बाय ऑल ब्रांचेस. मार्च लास्ट ईयर नहीं होगा. जिस महीने का है उसी महीने का बात करेंगे तो इसके बारे में तो बात ही नहीं करेंगे. लिख लो. आईटीसी अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन इन अ मंथ हैज टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड इन दैट मंथ ओनली. आईटीसी अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन इन अ मंथ has to be distributed in that month only. It cannot be distributed in any other month. Total turnover आ रहा है 50 लाख. ठीक है. तो ये जो स्पेसिफिक है 18,000 का. अच्छा, मेरा जो आईएसडी है वो है महाराष्ट्र में, राजस्थान. तो इसको आईजीएसटी बोल के दे देंगे, राइट? ये एग्जेम्प्टेड सर्विस में है.
उससे फर्क नहीं पड़ता, ये एग्जेम्प्टेड आउटपुट है इसका, उससे फर्क नहीं पड़ता, एलोकेट होगा, उसके बाद तुमको मिले नहीं मिले तुम्हारा मैटर है। ठीक है, तो कॉमन वाला तो लास्ट क्वार्टर का जो टर्नओवर है उस पर डिवाइड होगा, ये जैसे है वैसे ही होगा, सेम स्टेटस। क्योंकि जिस नाम पुणे और महाराष्ट्र, पुणे महाराष्ट्र और मुंबई महाराष्ट्र दोनों सेम स्टेट में हो गया ना, तो पहले तो ये क्लियर है, अगर स्पेसिफिकली उस ब्रांच को रिलेट करता है, ये सब आईएचडी का इनपुट है, ये स्पेसिफिक है, राइट। तो डिफरेंट स्टेट था तो आईजीएसटी बोल के तुमको लेना होगा, सेम स्टेट है तो जैसा है वैसा ले लो। अब बात करेंगे कॉमन का, तो ये 240 हो गया, टर्नओवर में जाएगा तो इन सबको तो आईजीएसटी बोल के मिलेगा, क्योंकि डिफरेंट स्टेट हो गया। लेकिन इसका वाला जो अपोर्शनमेंट में आएगा वो रेस्पेक्टिव नाम से आएगा, पहले तो ये स्पेसिफिक वाला स्पेसिफिक में जाएगा, इंटर स्टेट है तो आईजीएसटी बोल के जाएगा, नहीं तो सेम स्टेट है जैसा है वैसा जाएगा। कॉमन वाला टोटल करके एलोकेट कर देंगे, डिफरेंट स्टेट है तो तीनों आईजीएसटी बोल के जा रहा है, सेम स्टेट है तो अलग अलग। ठीक है ना, नाउ नंबर 15, तो 25 सितंबर, तो 24 सितंबर को जो इनपुट रहेगा उसी का हमको मिलेगा। हाँ, 24 सितंबर का स्टॉक पोजीशन देखना है। इसका मिल जाएगा, इसका भी मिलेगा, ये विद इन वन ईयर नहीं है तो इसका नहीं मिलेगा।
का मिलेगा, कैपिटल गुड्स का नहीं मिलता है, ओनली इनपुट्स। इनवॉइस विद इन वन ईयर होना चाहिए ना। तो मेरा टोटल ये आईटीसी क्या हो गया, आईटीसी में हो गया, आईजीएसटी हो गया 9, सीजीएसटी हो गया 12, एसजीएसटी हो गया 12। ले लो, पहले आईजीएसटी को सेट ऑफ कर देना और फिर सीजीएसटी को कर दो, फिर आईजीएसटी एसजीएसटी को कर दो, हो गया। मेन तो यही सब चीज था कि इसका विद इन वन ईयर नहीं है फ्रॉम द डेट ऑफ इश्यू ऑफ इनवॉइस, बियॉन्ड दैट हो जा रहा है। ठीक है, सो देर आर मोर क्वेश्चंस यू कैन डू, इसका सॉल्यूशंस है आपके, मतलब वंस दिस क्वेश्चंस आर ओवर देन यू कैन गेट सॉल्यूशन। ठीक है, तो इतना ही करते हैं हम लोग, राइट? बहुत सिंपल है, यू कैन जस्ट प्रैक्टिस एट होम, द वेरी इजी क्वेश्चंस बहुत सारा हमने करा दिया है आपको। So the answers are following post these 25 questions. Out of this, around 10 to 12 problems we have done in class. The rest you can practice at home, right? So till then, goodbye. Take care.